वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू गाइस एंड वेलकम टू ऑल अबोर्ड। आई होप आई एम ऑडिबल एंड विजिबल टू ऑल ऑफ यू क्लियरली। आवाज आ रही है मेरी? सबको आ रही है? चलिए, वेरी गुड मॉर्निंग। सेशन स्टार्ट करेंगे और आज डिस्कशन रहेगा हमारा 26th ऑफ मई करंट अफेयर्स के ऊपर। सो क्विकली मूव करेंगे सेशन पे, बट पहले चेक कर लेते हैं कितने लोगों ने हमको ज्वाइन कर लिया है। साधना, मास्टर ऑफ गेमिंग, टीना, सृष्टि, अंबर, कीर्ति, प्रतिभा, सृष्टि, हितेश, गार्गी, विष्णु, मनीष, अर्पित, पवित्रा, देवी रानी, भूपेंद्र, संदीप, महिमा, विहारी। अरे वाह विहारी, वेरी गुड मॉर्निंग गाइस। आज काफी दिनों बाद कुछ बच्चे दिख रहे हैं, वन ऑफ देम इज विहारी ऑल्सो। अंकुश गुड मॉर्निंग, चलिए। शशि भाई गुड मॉर्निंग, वशीम या वारिश गुड मॉर्निंग। चलिए स्टार्ट करेंगे सेशन 26th में करंट अफेयर्स, बट उसके पहले देखेंगे मॉर्निंग मोटिवेशन। द रोड टू सक्सेस नेवर एंड, इट मींस सक्सेस इज नॉट अ डेस्टिनेशन, इट्स अ पार्ट ऑफ योर जर्नी। अब देखिए, काफी बच्चे ऐसे हैं, दोज हु वर वर्किंग एज आरआरबी क्लर्क, देन दे क्लियर्ड आरआरबी पीयू एग्जामिनेशन बट नॉट सेटिस्फाइड, स्टार्टेड वर्किंग फॉर एसबीआई पीयू, got selected this year as BIPO also, now came back, slowly moving back, after working a month they are moving back, now the next target is our RBI assistant or SEBI grade A, not assistant, RBI grade B or SEBI grade A, वो नए target set कर रहे हैं, right? तो ये है कि success आपका रुकता नहीं है सर, वो तो journey का part है, continue रहे और अपने achievements को move करते रहे with the time. PDF of these sessions will be available in the Telegram group, guys. You can search in the Telegram GA Genius and you'll be able to find the PDF. Next, homework dekh lete hain quickly. Homework ki question kya tha hamare paas? Who is the current chairperson of National Human Rights Commission? National Human Rights Commission ke chairperson kaun the? To iska main full detail de deta hun. It's a statutory public body formed on 12th of October 1993 ko iska formation hua tha. Under the ordinance of 28th, the ordinance which was issued on 28th of September 1993. So basically 12th October date is important than when the Human Rights Commission was formed. 1993, 12th October ko iska formation hua hai. Current mein Mr. Arun Kumar Mishra, the former Supreme Court judge, he is the current chairperson and the 11th chairperson of National Human Rights Commission. Ye aapke paas answer number one hua. Is it clear? So National Human Rights Commission के चेयरपर्सन हो गए अरुण कुमार मिश्रा जी, 12th October 1993 को इसका फॉर्मेशन हुआ था। सेकेंड है National Commission for Minorities। So National Commission for Minorities, it was formed under National Commission of Minorities Act 1992. There are total 6 communities in India which are under the minorities, that is Muslim, Christian, Sikh, Buddhist, Parsis and Jains. So these are the 6 communities which are under the minorities at present. Now, Iqbal Singh Lalpura sir recently reappointed as the chairperson of National Commission for Minorities. So ye ho gaya aapke paas answer number 2. Third, who is the current chairperson of National Commission for Scheduled Caste? So National Commission for Scheduled Caste defined under Article 338 of Indian Constitution, it means it's a constitutional body. Pehla point hua, it's a constitutional body. Formed in the year 2004, Mr. Vijay Sampla sir is the current chairperson. National Commission for Scheduled Tribes. National Commission for Scheduled Tribes, it is included in the Constitution according to 89th Constitutional Amendment Act. It is also a constitutional body. Ye bhi constitution mein define hai. Harsha Chauhan is the present chairperson of National Commission for Scheduled Tribes. Last one, National Commission for Backward Class. Isko dekhiyega, main cam off karta hun. National Commission for Backward Class. It is defined in the Constitution. It is included in the Constitution according to 123rd Constitutional Amendment Bill in 2017, 102nd Constitutional Amendment Act in the year 2018 to make it a constitutional body defined under Article 338B. So guys, 338, Article 338 is relevant to National Commission for Scheduled Caste, Scheduled Tribes and Backward Class. At present, Bhagwan Lal Saini sir is the chairperson of National Commission for Backward Classes.
तो ये रहे आपके सारे के सारे आंसर्स। आंसर्स क्लियर हैं टू एवरीवन? चलिए, सो फ्रॉम द स्टूडेंट डायरी वी गॉट द आंसर्स। शशि प्रकाश जी के आंसर आए थे, अरुण कुमार जी, इकबाल सिंह लालपुरा, विजय सिंपला, हर्ष चौहान, भगवान लाल सैनी साहब। ऑल फॉल्स अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस, वीरेंद्र कुमार सिंह जो है वो मिनिस्टर है। सेम आंसर्स फ्रॉम श्री महर्षि रॉय जी, परफेक्ट आंसर्स, वेरी गुड। महिमा मैम, वेरी गुड। प्रणव, ऑसम आंसर। प्रार्थना सोनकर जी, परफेक्ट आंसर। जिज्ञासनी, वेरी गुड, करेक्ट आंसर्स। मिहिर पुतिन अंकल, डिटेल आंसर, परफेक्ट आंसर। हर्दिका, मधुरिमा बासु, स्नेहा, परफेक्ट आंसर। प्रियंका विद द फुल डिटेल, इफ यू गाइस वांट द डिटेल रिलेवेंट टू इट, दैट इन विच स्टेट द एससी पॉपुलेशन इज हाई, इन विच स्टेट द एसटी पॉपुलेशन इज हाई, दैट यू कैन रीड द कमेंट ऑफ प्रियंका। खीतु, परफेक्ट आंसर। आफ्टर दैट अंबर, सृष्टि, वेरी गुड, करेक्ट आंसर। आगे चले, कल के क्वेश्चन देख लीजिए आप लोग, कल आपको क्या होमवर्क के आंसर्स टिक करने हैं और बता दें। हु इज द करंट चेयरपर्सन ऑफ नेशनल कमीशन फॉर वुमेन? सेकंड इज, फर्स्ट क्वेश्चन है नेशनल कमीशन फॉर वुमेन का करंट चेयरपर्सन कौन है। सेकंड, हु इज द करंट चेयरपर्सन ऑफ सेंट्रल विजिलेंस कमीशन? हु इज द करंट चेयरपर्सन ऑफ सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन? हु इज द करंट चेयरपर्सन ऑफ एटॉमिक एनर्जी कमीशन ऑफ इंडिया? एंड हु इज द करंट सेक्रेटरी ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस? तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे आपके ये भी। गिव मी अ सेकंड टाइम। चलो, परफेक्ट। सो यू गाइज आर ऑलरेडी अवेयर अबाउट द कोड आदित्या। सो इफ एनी ऑफ योर फ्रेंड इज ऑप्टिंग फॉर द एनी कोर्सेज ऑन द ऑलिव बोर्ड, यू गाइज कैन प्लीज सजेस्ट देम दैट दे कैन यूज द कोड आदित्या फॉर द मैक्सिमम डिस्काउंट। क्रेडिट ऑफिसर बैच इज गोइंग ऑन एंड दिस इज द मॉक इंटरव्यू बैच फॉर द सिडबी ग्रेड ए। बोथ आर वेरी इंपॉर्टेंट इन यूनिक बैचेज विच आर अवेलेबल ओनली ऑन द ऑलिव बोर्ड। चलिए, एमसीक्यू रिविजन में स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ। ठीक है यार, कुछ क्या दिक्कत क्या है आज? या तो मेरे अंदर एनर्जी कम लग रहा होगा या फिर बच्चों में थोड़ा सा एक्साइटमेंट कम है। चैट बॉक्स बड़ा शांत शांत सा लग रहा है। व्हाई सो मच साइलेंस इन द चैट बॉक्स? इतना साइलेंस क्यों है भाई? सब ठीक है ना? ऑल वेल? ठीक, चलो स्टार्ट करेंगे विद अ फुल एनर्जी। क्वेश्चन नंबर वन, Which bank has announced the real-time express credit on its internet banking platform? So, if I tell you the name of the platform, you will be able to answer it easily. So, in the examination also, you will be getting the question in the same manner, that real-time express credit facility launched by which of the following bank, under which the personal loan up to 35 lakh rupee can be provided. And it will be provided to a specific category of people, that is salaried class. Only salaried class can take the loan under real-time express credit facility. Loan limit is 35 lakh rupee, maximum 35 lakh, and it will be available to the salaried class persons. Okay. State Bank of India, founded on 1st of July 1955. Mumbai is the headquarter. Dinesh Kumar Khara sir is the chairperson. These simple points are there. Aage chale. Next one. So Rajneesh Kumar sir, who is the former chairperson of State Bank of India, recently joined the board of member of Dun and Bradstreet. After that, SBI set up its innovation center in Hyderabad. RBI Innovation Center, Bangalore. SBI Innovation Center, Hyderabad. Ashwini Bhatia sir, managing director of State Bank of India, recently appointed as the whole time director of SEBI, Securities and Exchange Board of India. नितिन चुग सर रिसेंटली अपॉइंटेड एज द न्यू डिप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो ये आपके पास पॉइंट्स हुए सर एसबीआई रिलेटेड। आगे चलते हैं, फर्मोसा बॉन्ड इश्यू किया था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने, क्विकली बताइएगा चैट बॉक्स में, हाउ मच अमाउंट ऑफ फर्मोसा बॉन्ड इश्यूज बाय स्टेट बैंक ऑफ इंडिया रिसेंटली ऑन इंटरनेशनल स्टॉक एक्सचेंज? हाउ मच अमाउंट ऑफ फर्मोसा बॉन्ड इश्यूज बाय स्टेट बैंक ऑफ इंडिया रिसेंटली? नेक्स्ट है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ हु अमंग द फॉलोइंग फॉर्म्ड अ कमेटी टू रिव्यू द कस्टमर सर्विस स्टैंडर्ड ऑफ आरबीए रेगुलेटेड एंटिटी। हा भाई, कितने अमाउंट का था फर्मोसा बॉन्ड? 300 पक्का, $300 मिलियन
Perfect, very good. So $300 million of Formosa bond issues by State Bank of India on international stock exchange recently. Taiwan based bonds होते हैं ये Formosa bond, ठीक है. So RBI formed a committee. A committee was formed by Reserve Bank of India recently under the chairmanship of Mr. B.P. Kanungo sir. This committee will observe, analyze and submit the report on the customer services provided by the banks and the financial institutions in India. That how much satisfactory the services provided by the banks and the financial institutions in India and what are the changes required into it. This committee will be submitting the report in the next 3 months. अगले 3 महीनों में committee को अपना report submit करना है. Which bank has partnered with Retailio to launch a new range of co-branded credit card, primarily targeting to the chemist and pharmacist in the merchant segment. तो pharmacist और chemist को merchant segment में target करने के लिए co-branded credit card Retailio के साथ में कौन लेकर आया सर? HDFC. शशिधर जगदीशन सर सीईओ 1994 में फॉर्मेशन हुआ था. अतानु चक्रवर्ती सर इज द चेयरपर्सन. वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड इज द टैगलाइन. रिसेंटली देयर लॉट्स ऑफ पॉइंट रिलेटेड टू एचडीएफसी बैंक लाइक एक्सप्रेस कार लोन फैसिलिटी दे हैव लॉन्च्ड अंडर विच द लोन अप टू 20 लाख रुपए विल बी अवेल्ड कैन बी अवेल्ड विद इन 30 मिनट. 30 मिनट के अंदर आपको लोन मिल जाएगा. कितने का? 20 लाख रुपए का. UN backed principal responsible investment. The first company from India is HDFC Life to invest accordingly. Next point is under Deen Dayal Antyodaya Yojana, the best bank in India to provide loans to the self-help group is HDFC Bank. Vault program recently launched by HDFC. Ergo, Auto First Smart Hub Vyapar program launched by State Bank of India. HDFC Mutual Fund launched recently. लक्ष्मी फॉर लक्ष्मी कैंपेन. नेक्स्ट है. विच ऑफ द फॉलोइंग हैज लॉन्च्ड लोन अगेंस्ट शेयर एन एंड टू एंड इंटीग्रेटेड डिजिटल फाइनेंस ऑफरिंग दैट यू कैन बोरो द लोन अगेंस्ट द स्टॉक्स यू हैव बॉट इन द स्टॉक मार्केट. सो करेक्ट आंसर टाटा कैपिटल. These stocks which are deposited in NSDL, National Securities Depository Limited. So against these stocks, we can borrow the loan from Tata Capital. Remember a point, whenever we are borrowing the loan against gold, FD or stocks or bonds or government securities, the collateral is called pledge. Collateral means whenever we are borrowing loan from someone, whatever the product we are giving as a security, girvi rakhte hain jo bhi product, usko kaha jata hai collateral. So in these cases, the collateral is called pledge. So Tata Capital ne jo stocks hain unko pledge karne ke baad loan issue karne ka bhi recent mein announcement kiya hai, scheme launch kiya hai. Clear hai? Yes, immovable collateral is mortgage. Perfect. Next hai. As per the Ministry of Commerce and Industry, India recorded all-time high FDI in 2021-22. तो correct answer है 83.75 billion का India ने जो है अभी FDI receive किया. And highest FDI came from which country? तो highest FDI आया हमारा कहाँ से? सिंगापुर से. And in which sector? Software and hardware sector. Software and hardware sector में. तो एक पापा question इस पर create होगा. Let's see tomorrow that what question will be relevant for us. Next है. Which bank has entered into the share purchase agreement to sell the remaining 25% stake in Aegis Federal Life Insurance at the cost of 580 crore rupee. So 580 crore rupee ke amount par IDBI ne apna 25% stake jo hai usko sell karne ka announce kiya hai. In which company? Aegis Federal Life Insurance Company. Next hai IDBI. 1964 में फॉर्मेशन हुआ. मुंबई हेडक्वार्टर. राकेश शर्मा सर सीईओ हैं. एंड सरप्राइजिंगली आईडीबीआई इज अ प्रॉफिटेबल बैंक आफ्टर द प्राइवेटाइजेशन. बट इट इज नॉट अ सरप्राइज नाउ बिकॉज एवरी पब्लिक सेक्टर बैंक इन इंडिया इज प्रॉफिटेबल इन द लास्ट फाइनेंशियल ईयर 2000. जो हमारा लास्ट फाइनेंशियल ईयर था 2021-22, ऑल 12 पब्लिक सेक्टर बैंक्स इन इंडिया shown the profitability. It is a good news also. Ye achha news hai because now they will be focusing on the opening new branches. More recruitments will come in the banking sector. Who among the following has known as the 31st Prime Minister of Australia? Correct answer is Anthony Albanese. Anthony Albanese
The new Prime Minister of Australia, Canberra is the capital, dollar is the currency. Nobel Prize winner Jorge Ramos Horta has become the president of which of the following country? Correct answer is East Timor. Dili is the capital, US dollar is the currency. Next, who has been appointed as the private secretary to the Prime Minister Narendra Modi at joint secretary level? So joint secretary level per private secretary kisko appoint kiya gaya hai? Mr. Vivek Kumar ji ko appoint kiya gaya hai. He is replacing to Sanjeev Kumar Singla sir. Sanjeev Kumar Singla sir ko replace kiye hai. Sanjeev Kumar Singla sir will take over as the India's ambassador to Israel. इनको अपॉइंट कर दिया गया इंडिया का एम्बेसडर कहां पर इसराइल में. तो काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, लिंक कर लीजिए. विवेक कुमार जी प्राइवेट सेक्रेटरी ऑफ प्राइम मिनिस्टर, संजीव सिंगला सर रिप्लेस्ड बाय हिम, संजीव सिंगला सर अपॉइंटेड एज द एम्बेसडर ऑफ इंडिया टू इसराइल. नेक्स्ट है, नेम ऑफ मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ ऑफ इक्वाडोर स्मॉल फाइनेंस बैंक हु हैज स्टेप्ड डाउन फ्रॉम हिज रोल रिसेंटली. कल भी मैंने आपको बताया था कि अभी पोजीशन खाली है. टुडे ओनली यू गाइस कैन ड्रॉप द मेल. So, Vasudevan PN sir recently announced the retirement or resignation from the position of CEO and Managing Director. And the position is vacant. They are looking for the new Director and CEO of Equitas Small Finance Bank. Aap log apply kar sakte hain. It's a fun banking is the tagline of Equitas. Chennai Tamil Nadu headquarter 2016 mein formation hua tha. Kal kisi ne mail drop kiya kya? Ki sir hum join karna chahte hain. हाँ, ऑलरेडी अप्लाइड, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, कर दिया है मेल. अच्छा ठीक है, मेरा नाम मत बताना, दैट आर सर टोल्ड टू डू दिस. हाँ, कीप मी आउट ऑफ दीज मेल्स. ठीक है, ओके. हाँ चलो, नेक्स्ट है. सो हु अमंग द फॉलोइंग हैज बीन अपॉइंटेड एज द लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ दिल्ली? सो विनय कुमार सक्सेना सर अपॉइंट हुए हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ दिल्ली. He was till now working on the position of chairperson of Khadi Village Industry Commission. Khadi Village Industry Commission ke chairperson ke form mein hi abhi tak kaam kar rahe the. Now he will be holding the position of Lieutenant Governor of Delhi. As you already know that Delhi is a union territory where the position of Lieutenant Governor is more prominent compared to the Chief Minister. Because most of the administration authorities are in the hand of Lieutenant Governor instead of Chief Minister. So, his name will be important. The position will be important. आ जाते हैं सर आज के न्यूज के तरफ. ठीक है, ये देखो रेफरेंस में मेरा नाम डाल दिया है. ठीक है भाई, अब देखेंगे क्या होता है. ठीक है, हम भी बोल देंगे इट्स फन बैंकिंग, कोई दिक्कत नहीं. आइए सर, न्यूज नंबर वन. टूडे द न्यूज हैज बीन डायरेक्टली स्टार्टेड विद द अपॉइंटमेंट्स. मतलब आज कोई इंपॉर्टेंट बैंकिंग एंड फाइनेंशियल न्यूज मिला नहीं था. गौरव सचदेवा अपॉइंटेड एज द सीईओ ऑफ ई कॉमर्स वेंचर JSW1 प्लेटफॉर्म. सो JSW1 प्लेटफॉर्म इज अ वर्चुअल प्लेटफॉर्म और यू कैन से दैट ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म ऑफ JSW ग्रुप. JSW ग्रुप इज वेरी फेमस ग्रुप फॉर द स्टील इंडस्ट्री. ऑलरेडी यू गाइज आर अवेयर अबाउट इट. Now, Mr. Sachdeva will be focusing on how to make the buying and selling of steel products easy for the MSMEs with the help of this platform, JSW1 platform. So, this is the platform like you are using Flipkart, Amazon. You are able to buy the goods with the help of Amazon, Flipkart, etc. Other website, other e-commerce platform. Similar to that, this platform will be the platform basically for the steel, also the other manufacturing and construction product, especially for the MSMEs in India. So, yahan se agar aap log bhi chahe to aap bhi buy kar sakte hain. JSW Group, Sajjan Jindal sir iske CMD hai bhi current mein, founder and CMD, 1982 mein formation hua, Mumbai headquarter. So, JSW recently appointed Mr. Gaurav Sachdeva as the CEO of e-commerce venture JSW1 platform. Next, Tedros, Mr. Dr. Tedros Adhanom, re-elected as the Director General of WHO World Health Organization for the second term. Second term, mein ko elect kar liya gaya. So recently,
The meeting of 75th meeting of World Health Assembly is going on in Geneva. In this meeting, Mr. Tedros has been elected for the second time. For the first time, he was elected in the year 2017. So he has saw the most critical time in the WHO history, that was the COVID time. इन्होंने COVID time देखा है और उस समय इन्होंने run किया कि इसको WHO को. Tedros before joining WHO, Dr. Tedros was the Minister of Foreign Affairs as Minister of Health in Ethiopia. तो Ethiopia में Minister of Foreign Affairs थे, Health Affairs थे, ठीक है? Ethiopia में Foreign और Health Affairs थे. मिस्टर टेड्रोस, ठीक है, ब्राजील से भी काफी क्लोज हैं, ब्राजील से भी काफी क्लोज हैं, इथोपिया बिलोंग करते हैं. आफ्टर दैट डब्ल्यूएचओ के इंफॉर्मेशन देखिए सर, डब्ल्यूएचओ के इंफॉर्मेशन देखिएगा, ठीक है. चलिए WHO के इंफॉर्मेशन देखिएगा. सुबह सुबह उठ कैसे जाते हैं लोग? आई एम अनएबल टू अंडरस्टैंड दैट स्टूडेंट्स आर अनएबल टू वेक अप अर्ली मॉर्निंग फॉर स्टडीज एज वेल. These useless people, they are able to wake up early morning just to disturb the classes of others. Awesome. ठीक? Yes, already done. Already blocked. ठीक, चलो. Next, देखो भाई. So, WHO के details देखो. World Health Organization, the United Nations Specialized Agency for Health, founded in the year 1948 में इसका formation हुआ था. And 7th of April 1948 is the date. That is why every year 7th of April celebrated in the form of World Health Day. Every year 7th of April celebrated in the form of World Health Day. 2022 theme was Our Planet, Our Health. 2022 का जो थीम है वो है Our Planet, Our Health. WHO in India. India became the part of WHO on 12th of January 1948. 12 January को इंडिया WHO का पार्ट बना है. The regional office of WHO in South Asia is located in New Delhi. This is very important point. कि WHO का जो साउथ एशिया का रीजनल ऑफिस है दैट इज लोकेटेड वेयर इन न्यू दिल्ली इंडिया में लोकेटेड है. तो ये हो गए आपके WHO के डिटेल्स, ठीक है. टेड्रोस एडनॉन जो है इनको भी रिसेंटली WHO का डायरेक्टर रीअपॉइंट किया गया. आफ्टर दैट नेक्स्ट पॉइंट देखो आ जाओ अगला पॉइंट देखो. राजेश भूषण सर अपॉइंटेड एज द चेयरपर्सन ऑफ कमेटी बी Chairperson of Committee B at 75th World Health Assembly. So, Union Health Secretary of India, Mr. Rajesh Bhushan, has been appointed as the Chairperson of Committee B at 75th World Health Assembly. What is this Committee B? Committee B is responsible for, discussion of administrative and financial matters of WHO. तो WHO के एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल मैटर्स जो हैं इन पर फोकस करता है कमेटी बी. कमेटी बी के चेयरपर्सन राजेश भूषण सर अपॉइंट हुए हैं. फॉर अस इट इज वन ऑफ द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट फॉर द नेक्स्ट अपकमिंग एग्जामिनेशन, ठीक है. सो बेसिकली देयर आर टू कमेटीज अंडर WHO वर्ल्ड असेंबली, कमेटी ए कमेटी बी. One is focusing on the administrative and financial matters. Second is focusing on the different types of diseases and recovery of them and the other plan for the betterment of health sector in the world. So, ye inke paas kaam hai.
Health for Peace and Peace for Health is the theme of Health Assembly 2022. देखो Health Assembly 2022 का थीम क्या है? Health for Peace, Peace for Health. By the way, 2022 थीम ऑफ वर्ल्ड हेल्थ डे इज आर प्लैनेट आर हेल्थ. दोनों थीम इंपॉर्टेंट है, रीसेंट है, दैट इज वाई. आगे आ जाओ, एक और पॉइंट, 75th, दिस एडिशन इज इंपॉर्टेंट. वर्ल्ड हेल्थ असेंबली हेल्ड इन विच प्लेस? जिनेवा स्विट्जरलैंड. सो प्लेस इज इंपॉर्टेंट, ठीक है, प्लेस इज इंपॉर्टेंट. सो ये दो पॉइंट सिंपल से बनेंगे आपके कि कब से कब तक, मींस फ्रॉम विच प्लेस एंड विच एडिशन ऑफ वर्ल्ड हेल्थ असेंबली इज गोइंग ऑन. ठीक ठीक है, अगला पॉइंट देखें. कमेटी ये के चेयरपर्सन कोई फॉरेनर है या अपॉइंट नहीं हुए? आई डिडंट फाइंड एनी इंफॉर्मेशन. आई हैव ट्राइड, इट इज नॉट लाइक आई हैव नॉट ट्राइड द कमेटी इंफॉर्मेशन. आई डिडंट फाइंड इट, सो इफ आई विल गेट इट आई विल डेफिनेटली शेयर. नेक्स्ट है इंडियाज आशा वर्कर अमंग 6 रेसिपिएंट ऑफ WHO ग्लोबल हेल्थ लीडर अवार्ड. सो इन द सेम 75th वर्ल्ड हेल्थ असेंबली आशा वर्कर्स फ्रॉम इंडिया ऑनर्ड विथ द WHO स्पेशल अवार्ड, लीडर अवार्ड, दैट इज ग्लोबल हेल्थ लीडर अवार्ड. सो टोटल 6 डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस ऑफ पीपल हैज बीन ऑनर्ड विथ दिस ग्लोबल हेल्थ अवार्ड. वन ऑफ देम इज द आशा वर्कर फ्रॉम इंडिया बिकॉज ऑफ देयर की रोल इन द हेल्थ केयर सेक्टर ड्यूरिंग द COVID-19 पैंडेमिक. तो COVID-19 पैंडेमिक के टाइम पर जो इनका की रोल था उसके कारण इनको अवार्ड दिया गया. अदर फाइव रेसिपेंट्स आर हियर. ठीक, यू जस्ट रीड द नेम, बट मोस्ट इंपॉर्टेंटली इज आशा वर्कर, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा. आगे चले नेक्स्ट पॉइंट की तरफ. नेक्स्ट पॉइंट, TN Manoharan sir appointed as the part-time chairperson of IDBI Bank. So IDBI Bank 1964 में IDBI start हुआ था. अभी तो काफी time से IDBI मैंने भी revise नहीं किया है, but still as much I can remember. If I am wrong any place, just tell me. 1964 IDBI start हुआ था. It was started as a completely industrial bank. It was providing banking facility only to the industry. So it was one of the All India financial institution. It was one of the All India financial institution in 1964 because the focus was completely on the industrial sector. Initially, it was completely owned by Reserve Bank of India. It was a subsidiary of RBI as well in 1964. 1978, Government of India took the ownership of IDBI. Like recently, NHB ownership took by Government of India from Reserve Bank of India, right, in 2019. Till 2019, NHB was the subsidiary of RBI. After 2019, NHB is the completely owned subsidiary of Government of India. Similar to that, IDBI was also. So, in 1978, Government of India took the authority of IDBI. 2004, Government asked RBI to allow IDBI to provide commercial banking as well. Commercial banking means banking facility to us. So from October 2004, IDBI started providing the banking facility to us, became a commercial bank and came out of the status of All India Financial Institution. So 2004 mein unse status le liya gaya All India Financial Institution ka, and they started providing the banking facility to us. Then privatization story everyone knows, but directly, indirectly at present also in the IDBI, Government of India share is more than 96%. अभी भी direct और indirect shares आप add कर लो तो Government of India का share 96% से ज्यादा है. चलिए, तो TN Manoharan sir part time chairperson of IDBI Bank, while MR Kumar will no longer continue to the non-executive whole time chairperson of IDBI Bank with the effect from 8th of May 2022. Yes, IDBI is owned by LIC. Till now, MR Kumar sir was the chairperson of it. अभी TN Manoharan sir को इसमें अपॉइंट कर दिया गया है. TN Manoharan sir को अपॉइंट कर दिया गया है. तो IDBI Bank 1964 में बना. राकेश शर्मा इसके CEO है अभी करेंट में. ठीक, नेक्स्ट है. हाँ, 51% स्टेक LIC का है IDBI में. नेक्स्ट है, अगला पॉइंट. सेंट्रल गवर्नमेंट लॉन्च्ड स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 अंडर
स्वच्छ भारत मिशन अर्बन 2.2, स्वच्छ भारत मिशन 2.2 में स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 लॉन्च किया है. इट विल बी स्वच्छ सर्वेक्षण, इफ यू आर नॉट अवेयर अबाउट इट, इट इज अ टाइप ऑफ सर्वे दैट इज कंडक्टेड बाय द म्युनिसिपैलिटीज एंड म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस अक्रॉस द कंट्री. दिस ईयर इट विल बी फोकस्ड ऑन थ्री प्रिंसिपल्स, दैट इज 3 RS, रिड्यूस, रिसाइकल, रीयूज, दैट हाउ मच वी कैन रिसाइकल द प्रोडक्ट्स. सो स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 विल बी फोकसिंग ऑन अचीविंग द सर्कुलेटरी इन द वेस्ट मैनेजमेंट, हाउ द वेस्ट मैनेजमेंट कैन वर्क इन द सर्कुलर वे, मीन्स हाउ मच वी कैन रिसाइकल. रिसाइकलिंग के ऊपर फोकस है आपका इस बार का जो स्वच्छ सर्वेक्षण सर्वे है, ठीक है. इट इज कंडक्टेड अंडर स्वच्छ भारत मिशन 2.0. इन 2016 इट वॉज इंट्रोड्यूस्ड बाय द मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड अर्बन अफेयर्स, मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग अर्बन अफेयर्स, मिनिस्ट्री हैज नॉट हेल्थ, मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग अर्बन अफेयर्स मिनिस्ट्री हैज लॉन्च्ड इन द ईयर 2016 एंड वेस्ट टू वेल्थ इज द थीम ऑफ 2023. तो ये थीम है 2023 का. वेस्ट टू वेल्थ प्लान जो है वो आपका सर्वेक्षण, मीनिंग सर्वेक्षण, सर्वे, सर्वे को क्या बोलते हैं यार, यस सर्वे ओनली, दैट इज व्हाट द सर्वेक्षण. आई वॉज ट्राइंग टू टेक आउट सम अदर वर्ड फॉर द सर्वे विच यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड, राइट. यू गाइस कैन ऑल्सो सजेस्ट. नेक्स्ट है, उत्तराखंड बिकेम द फर्स्ट इंडियन स्टेट टू रोल आउट द ड्रोन इन द हेल्थ केयर सेक्टर, ड्रोन इन द हेल्थ केयर सेक्टर. सो लिसन दिस न्यूज केयरफुली, इंपॉर्टेंट है. रेडक्लिफ लैब, अ यूनिट ऑफ रेडक्लिफ लाइफ टेक इन US, हैज केम अप विद द फर्स्ट कमर्शियल ड्रोन फ्लाइट इन द कंट्रीज हेल्थ केयर सेक्टर. सो फर्स्ट कमर्शियल ड्रोन फ्लाइट, फर्स्ट कमर्शियल ड्रोन फ्लाइट इन द कंट्री स्टार्टेड बाय रेडक्लिफ लाइफ टेक. दिस फ्लाइट स्टार्टेड इन बिटवीन उत्तरकाशी टू देहरादून, उत्तरकाशी टू देहरादून बाय रोड 144 किलोमीटर, 6 to 8 hours बाय रोड, 12 hours ड्यूरिंग द लैंडस्लाइड्स. सो दिस फ्लाइट विल बी कंडक्टेड ऑन अ डेली बेसिस. Let me explain you in the easiest way. So, drone facility will be utilized in the Uttarakhand now for the delivery of medicine, for the collection of blood samples, urine samples, etc., for the different type of test conducted by the Redcliffe lab. So, patients, those are unable to get the report on time, now they will be able to get the report on time with the help of quick facility of flight. That is drone flight provided by Redcliffe Labs. ये वाला point समझ में आया, ठीक है. So by using this drone technology, this distance will be covered in 88 minute with one battery swipe in between. So company will be operating 2 flights daily. Both routine and specialized test samples will be collected from 10th of June. So 10th of June से इसको start किया जा रहा है. Basic idea is to collect the sample for the test. Which company is conducting it? Redcliffe Labs is conducting it. Do you know Redcliffe is the name of border in between two countries? So in between which countries the name of border is called Redcliffe? तो ये बताइएगा, मैं आगे move कर रहा हूँ, ठीक? ठीक है? Road से क्यों जा रहा है? कहाँ जा रहा है? Road से चल के थोड़ी जा रहा है? Flight है, वो तोड़ के जाएगा ना? Road से क्यों जाएगा? भाई रेडक्लिफ इज द बॉर्डर इन बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान. यस, अदरवाइज फ्यू पीपल थिंक दैट इंडिया एंड पाकिस्तान बॉर्डर इज POK. POK इज नॉट द बॉर्डर बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान. POK इज द बॉर्डर बिटवीन इंडियन जम्मू एंड कश्मीर एंड पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर. दैट बॉर्डर इन बिटवीन इंडियन जम्मू कश्मीर एंड पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, द बॉर्डर इन बिटवीन दैट इज कॉल्ड POK. द बॉर्डर इन बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान इज कॉल्ड रेडक्लिफ, ठीक. हाँ, चलो आगे चले. इंडिया एंड चाइना के बीच का जो बॉर्डर है उसको मैकमोहन बोलते हैं, मैकमोहन लाइन, इंडिया एंड चाइना मैकमोहन.
चलो नेक्स्ट देखो, अनादर न्यूज रिलेटेड टू उत्तराखंड। उत्तराखंड गवर्नमेंट साइंड एमओयू विद बीपीसीएल। उत्तराखंड गवर्नमेंट साइंड एमओयू विद बीपीसीएल, भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, फॉर द डेवलपमेंट ऑफ न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स इन द स्टेट। सो बीपीसीएल रिसेंटली कोलाबरेटेड विद द उत्तराखंड गवर्नमेंट फॉर सेटिंग अप द रिन्यूएबल एनर्जी इकोलॉजिकल इकोनॉमी प्रोजेक्ट्स इन द स्टेट्स। बेसिकली दे विल बी फोकसिंग ऑन द सोलर एनर्जी इन द हिली स्टेट रीजन। तो सोलर एनर्जी पर फोकस किया जाएगा इस स्टेट में, इन उत्तराखंड स्टेट। सो देर आर टू न्यूज रिलेटेड टू उत्तराखंड वी हैव डिस्कस्ड। वन इज द उत्तराखंड बिकेम द फर्स्ट स्टेट इन इंडिया वेयर द ड्रोन फैसिलिटी विल बी प्रोवाइडेड इन द हेल्थ केयर सेक्टर बाय विच कंपनी? रेडक्लिफ लैब। सेकेंड इज उत्तराखंड गवर्नमेंट रिसेंटली कोलाबरेटेड विद बीपीसीएल, भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड, फॉर द रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट। बेसिकली दीज प्रोजेक्ट विल बी रिलेटेड टू सोलर एनर्जी। बीपीसीएल मुंबई महाराष्ट्र हेडक्वार्टर है, अरुण कुमार सिंह सर इसके चेयरपर्सन है। लेट्स टॉक अबाउट फ्यू मोर पॉइंट रिलेटेड टू द उत्तराखंड। उत्तराखंड रिसेंटली अपॉइंटेड बॉलीवुड एक्टर अक्षय कुमार एज द ब्रांड एम्बेसडर ऑफ द स्टेट। ऑल्सो अपॉइंटेड ऋषभ पंत एज द ब्रांड एम्बेसडर ऑफ स्टेट। ऑल्सो अपॉइंटेड वंदना कटारिया एज द ब्रांड एम्बेसडर ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट। थ्री पॉइंट्स है, काफी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, यहां तक का पॉइंट क्लियर? हाँ ठीक। नेक्स्ट है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी रुड़की, दैट इज IIT रुड़की, लॉन्च्ड ग्रामीण कृषि मौसम सेवा एप्लीकेशन दिस प्रोजेक्ट, एंड अंडर विच द एप्लीकेशन विल बी प्रोवाइडेड टू क्रिएट द अवेयरनेस अमंग द फार्मर्स रिलेटेड टू द चेंज इन द सीजन्स, क्रॉप्स कल्टिवेशन एसेट्रा एसेट्रा एसेट्रा। सिमिलरली सो दिस ग्रामीण कृषि मौसम सेवा, दिस पोर्टल एंड एप्लीकेशन हैज बीन लॉन्च्ड बाय IIT रुड़की इन उत्तराखंड। उत्तराखंड में लॉन्च हुआ ये। आफ्टर दैट मिस्टर पुष्कर सिंह धामी बिकेम 11th चीफ मिनिस्टर ऑफ उत्तराखंड रिसेंटली। गवर्नर ऑफ उत्तराखंड इज मिस्टर गुरमीत सिंह। नेक्स्ट इज उत्तराखंड लॉन्च्ड 1064 एंटी करप्शन मोबाइल एप्लीकेशन। सो इन्होंने 1064 एंटी करप्शन मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। हिम प्रहरी स्कीम वॉज ऑल्सो लॉन्च्ड बाय द उत्तराखंड गवर्नमेंट, एंड फाइनली कोलाबरेटेड विद द बीपीसीएल फॉर द रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट। नेक्स्ट है, आगे चले, अगला पॉइंट। यस, बीपीसीएल इज अ महारत्ना कंपनी, परफेक्ट, बीपीसीएल महारत्ना कंपनी है। नेक्स्ट है सर, फोर्थ शिरलई फेस्टिवल, शिरलई लिली फेस्टिवल स्टार्टेड इन विच स्टेट? स्टैटिक जीके के फॉर्म में आना पक्का है इस क्वेश्चन का, इन द फॉर्म ऑफ स्टैटिक जीके। दैट इज शिरलई लिली फेस्टिवल हैज बीन इनॉग्रेटेड और स्टार्टेड इन विच स्टेट? दिस फेस्टिवल स्टार्टेड टू क्रिएट द अवेयरनेस, रेज द अवेयरनेस अबाउट शिरलई लिली फ्लावर विच इज ऑल्सो द स्टेट फ्लावर ऑफ मणिपुर। तो मणिपुर का स्टेट फ्लावर है, एंड इसका एक फेस्टिवल कंडक्ट किया जाता है टू अवेयर द पीपल ऑफ इंडिया दैट दिस टाइप ऑफ फ्लावर इज अवेलेबल इन द मणिपुर विच इज द स्टेट फ्लावर ऑफ मणिपुर। फॉर अस द सिंपल वन लाइन स्टैटिक जीके क्वेश्चन फॉर द एग्जामिनेशन, हमारे लिए सिर्फ सिंगल स्टैटिक जीके का ही क्वेश्चन बन रहा है, उसको लेकर चल दें, काम हो जाएगा। अदर फेस्टिवल्स ऑफ मणिपुर यू कैन रीड इट फ्रॉम हियर। नेक्स्ट है, तमिलनाडु लॉन्चेस इंटीग्रेटेड एग्रीकल्चर डेवलपमेंट स्कीम। तो तमिलनाडु ने एक और स्कीम लॉन्च कर दिया, दैट इज इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट स्कीम। द स्कीम नेम इज डिफिकल्ट बट आई विल ट्राई टू प्रोनाउंस इट। काला गैरी रिंग ऑल विलेजेस इंटीग्रेटेड एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम। सो दिस इज द स्कीम। द पर्पस ऑफ स्कीम इज ओवरऑल डेवलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर सेक्टर इन द स्टेट। तो तमिलनाडु लॉन्च्ड इंटीग्रेटेड एग्रीकल्चर डेवलपमेंट स्कीम, मोटिव इज ओवरऑल डेवलपमेंट ऑफ द एग्रीकल्चर सेक्टर। गवर्नमेंट एलोकेटेड 227 करोड़ रुपी फॉर इस। अच्छा, कालई नारिन, ओके, खन्ना जी इज ट्राइंग टू हेल्प, कालई नारिन, ओके परफेक्ट। सो इट इज कालई नारिन, ऑल द विलेजेस इंटीग्रेटेड एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम।
The budget allocation is 227 crore rupee. 227 crore rupee is the budget allocation for it. Next, Tamil Nadu recently announced Nanja Narayan as the 17th bird sanctuary of the state. So they have announced the 17th bird sanctuary of the state. This lake is a biodiversity hotspot. It is a news of 3-4 days before also we have discussed. I think last Saturday I have discussed this news. This is not a new news, just the revision of the previous news which we have discussed on the Saturday. Okay. After that, Chief Minister of Tamil Nadu, M.K. Stalin, has announced the primary school students from 1st to 5th class will be getting the nutritious breakfast. Tamil Nadu became the first state in the country to provide breakfast as well as midday meal. So, midday meal ke saath mein breakfast bhi dene ka kaam kaun kar raha hai? Tamil Nadu state kar raha hai. Tamil Nadu government has announced 18th of December every year to be observed as minority right days. Tamil Nadu Chief Minister, Tamil Nadu defeated Punjab in National Basketball Championship, and after that B.R. Ambedkar's birth anniversary started celebrating as Equality Day in Tamil Nadu, which state is celebrating 14th of April in the form of Equality Day. So correct answer will be Tamil Nadu. So you have points with Tamil Nadu related few more points which you can revise with the help of PDF. You can revise PDF through PDF. We will go to the next news. Quad Leaders Summit 2022. Quad Leaders, the group of four countries, quadrilateral, that is Australia, India, Japan and US. First of all, there is a very clear intention of these four countries to conduct the Quad Summit. That is, how to suppress the power of China across the region of these four countries. इनका सिंपल सा एक रीजन है कि चाइना को कैसे रोका जाए. सो दीज फोर कंट्रीज आर कॉल्ड क्वाड कंट्रीज. दिस इज द सेकेंड इन पर्सन क्वाड समिट, मीन्स वन टू वन डायरेक्ट मीटिंग ऑफ क्वाड समिट हैज बीन कंडक्टेड एंड इट वॉज कंडक्टेड दिस ईयर वेयर इन जापान. कहां पर कंडक्ट हुआ है? तो टोक्यो जापान में कंडक्ट हुआ है आपका रिसेंट समिट इंडो पैसिफिक रीजन में. सो मेन आइडिया इज हाउ टू कीप a collaborative support, how to provide a collaborative support to each other in the Indo-Pacific region. So China will sit in a peace silently, otherwise China is increasing their power in a very quick manner in the overall Indo-Pacific region. So for us the main thing is where it was conducted. Who attended from India? So Modi ji hi attend karte hain isko. Theek. The other points has been discussed here, has been defined here. Usually you don't get the points which are discussed, questions on the points which are discussed in the summits. Main pucha jata hai where the summit conducted, which edition of summit it was, who attended the summit. Next, Time 100 Most Influential People List 2022 has announced Supreme Court lawyer Karuna Nandi, business tycoon Gautam Adani, prominent Kashmiri human right activist Khurram Parvez has been named in the 100 most influential people. ठीक है, चलिए. तो ये आपके पास तीन पॉइंट्स हुए हैं. The names has been divided into six categories में इनको divide किया गया है. That is icon, pioneer, titans, artist, leaders, innovators. For us these three names are important, otherwise there is a list of more than 100 people. If you guys want, I'll add the name list in the PDF. You guys can go through with the 100 names, try to learn them as well. कोई problem नहीं है, ठीक है, मैं add कर दूंगा. ठीक, चलो आगे चले. नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा सर. ए गोपाल कृष्णन वॉन वास्विक इंडस्ट्रियल रिसर्च अवार्ड 2020. आई डोंट नो प्रैक्टिकली दिस अवार्ड विल बी इंपॉर्टेंट रिलेवेंट और नॉट, बट आई वांट यू टू कवर इट इन वन लाइन, इन दिस लाइन, दैट मिस्टर ए गोपाल कृष्णन, हु इज मिस्टर ए गोपाल कृष्णन, ही इज द डायरेक्टर ऑफ ICAR सेंट्रल मरीन
फिशरी रिसर्च सेंटर। रिसेंटली ही हैज बीन ऑनर्ड और वॉन वॉशविक इंडस्ट्रियल रिसर्च अवार्ड 2020। अवार्ड मनी इज 1.5 लाख रुपी। तो अवार्ड मनी कितना है? 1.5 लाख रुपी का अवार्ड मनी है। नेक्स्ट है बीसीसीआई साइन अप एनएफटी पार्टनर फॉर द वुमेन T20 चैलेंज। सो इंडियन क्रिकेट बोर्ड दैट इज बीसीसीआई बोर्ड ऑफ कंट्रोल फॉर क्रिकेट इन इंडिया। अच्छा बोर्ड ऑफ कंट्रोल फॉर क्रिकेट इन इंडिया के सर सेक्रेटरी कौन है? ऑनरेबल सेक्रेटरी एंड ऑनरेबल प्रेसिडेंट कौन है? नाम बताएंगे। ऑनरेबल सेक्रेटरी ऑनरेबल प्रेसिडेंट कौन है नाम बताइएगा। सो इंडियन क्रिकेट बोर्ड हैज एम्ब्रेस्ड द आइडिया ऑफ नॉन फंजेबल टोकन्स। नॉन फंजेबल टोकन्स का आइडिया इन्होंने इश्यू किया है। द इंडियन क्रिकेट बोर्ड अनवील्ड द क्रिकेट मेटावर्स कंपनी फैन क्रेज एज इट्स ऑफिशियल एसोसिएट पार्टनर फॉर वुमेन T20 चैलेंज फॉर नॉन फंजेबल टोकन्स। तो ये आपके पास पॉइंट हुआ। सेक्रेटरी जय शाह है, सेक्रेटरी मत बोला करो, ऑनरेबल सेक्रेटरी जय शाह सर है एंड प्रेसिडेंट सौरभ गांगुली है। बिल्कुल सही है, हाँ सही है। हाँ जय शाह मोस्ट लेजेंडरी क्रिकेटर। ये देखो अंबर साहब मजे ले रहे हैं, बोल रहे हैं सर मोस्ट लेजेंडरी क्रिकेटर, ठीक है। तो भाई फैन क्रेज नेम विल बी इंपॉर्टेंट। यहां से क्या पिक करना है सर? न्यूज तो हो गया, पिक क्या करें? बीसीसीआई रिसेंटली प्लानिंग टू कम अप विद द एनएफटी नॉन फंजिबल। अच्छा नॉन फंजिबल टोकन समझ आता है कि नहीं आता? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ नॉन फंजिबल टोकन? नॉन फंजिबल टोकन इज द टाइप ऑफ यू कैन से द डिजिटल प्रॉपर्टीज, डिजिटल एसेट्स, दे आर नॉन फंजिबल टोकन। सो नॉन फंजिबल टोकन इन द वुमेन T20 चैलेंज बीसीसीआई वॉन्ट टू ट्राई। फॉर दैट दे हैव कोलोबरेटेड विद द फैन क्रेज, Fancraze, which is a metaverse company in the cricket sector. They are creating the games and all in the, related to the cricket. ठीक है, तो ये होता है आपका non-fungible tokens के लिए। इन्होंने अभी Fancraze के साथ में collaborate किया, बस ये सिंपल सा पॉइंट होगा। ठीक, BCCI 1928 में फॉर्मेशन हुआ था, मुंबई महाराष्ट्र हेडक्वार्टर है, सौरभ गांगुली प्रेसिडेंट, राजीव शुक्ला वाइस प्रेसिडेंट, ऑनरेबल जय शाह सर इसके सेक्रेटरी हैं, राहुल द्रविड़ कोच हैं इंडियन मेंस टीम के, रमेश पवार जो चीफ हैं, रमेश पवार जो हैं वो हैं आपके वुमेन्स टीम के कोच। इस क्रिप्टो कैन नॉट बी रेप्लीकेटेड, सेम क्रिप्टो कैन नॉट बी रेप्लीकेटेड। इट इट क्रिप्टोज आर, क्रिप्टो का माइनिंग होता है, उनको भी बनाया जाता है। So, crypto mining has been done. उनको ऐसे replicate नहीं किया जाता। चलिए 25th of May World Thyroid Awareness Day. It's not you, it's your thyroid is the theme of 2022. 2022 का थीम है World Thyroid Day का। 25th to 31st of May observed in the form of International Week of Solidarity with the people of non-self-governing territories. जिनके पास अपने नॉन सेल्फ गवर्निंग टेरिटरीज नहीं है तो उनके लिए एक इंपॉर्टेंट वीक सेलिब्रेट किया जाता है। सिंपल सा पॉइंट है इंपॉर्टेंट डेज का, यू कैन गो थ्रू विद दिस। दिस इज द एंड ऑफ सेशन टुडे, वी हैव डिस्कस द एमसीक्यूज ऑल द न्यूज ऑल्सो इन टाइम, सारी की सारी चीजें हमने टाइम में कंप्लीट कर ली। ठीक है, सो आई विल बी मीटिंग यू गाइस बैक अगेन इवनिंग एट 7 PM। 7 PM पर मिलूंगा आपसे मैं विथ द सेशन ऑफ टॉप 150 MCQs for ECGCPO means. तो आपका रहेगा आज सेशन टॉप 150 MCQs का, कहां पर? सेम प्लेस एट द YT प्लेटफॉर्म ऑलिवुड यूट्यूब चैनल। प्लीज डू लाइक द सेशन, प्लीज शेयर विथ योर फ्रेंड्स। फैकल्टीज 10 बार बोलते हैं, मैं एक बार बोलता हूं, दैट इज मोर इफेक्टिव आई थिंक, सो प्लीज डू दैट। आई विल बी मीटिंग यू गाइस बैक इवनिंग एट 7 PM। टिल दैट टाइम कीप वॉचिंग ऑलिवुड।